हेलो दोस्तों, नमस्ते, प्रणाम। आप सभी लोग कैसे हैं? उम्मीद कर रही हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अच्छे से होंगे। दोस्तों, आप सबके बीच मैं एक भजन सुनाने जा रही हूँ। अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों हमारी प्रस्तुति कैसी है। मोहे लागी लगन हरि दर्शन की, मोहे लागी लगन हरि दर्शन की, हरि दर्शन की, प्रभु दर्शन की। मोहे लागी लगन हरि दर्शन की, मोहे लागी लगन हरि दर्शन की। हरि ओम हरि ओम, हरि ओम हरि ओम, हरि ओम, हरि ओम हरि ओम, हरि ओम हरि ओम, हरि ओम। विश्व विधाता मंगल दाता, विश्व विधाता मंगल दाता, मंगल दाता मंगल दाता। बिनय सुनो अब दीनन की, बिनय सुनो अब दीनन की। मोहे लागी लगन हरि दर्शन की, मोहे लागी लगन हरि दर्शन की। हरि दर्शन की, प्रभु दर्शन की। मोहे लागी लगन हरि दर्शन की। हरि ओम हरि ओम, हरि ओम हरि ओम, हरि ओम। हे सुखकारी जग हितकारी, हे सुखकारी जग हितकारी। दो शक्ति भव तारन की, दो शक्ति भव तारन की। मोहे लागी लगन हरि दर्शन की, मोहे लागी लगन हरि दर्शन की। हरि ओम हरि ओम, हरि ओम हरि ओम, हरि ओम, हरि ओम हरि ओम, हरि ओम, हरि ओम हरि ओम, हरि ओम। सर्वस ले ले दर्शन दे दे, सब सर्वस ले ले दर्शन दे दे, दर्शन दे दे, दर्शन दे दे। बलि ले ले इस जीवन की, बलि ले ले इस जीवन की। मोहे लागी लगन हरि दर्शन की, मोहे लागी लगन प्रभु दर्शन की। हरि ओम हरि ओम, हरि ओम हरि ओम, हरि ओम। आया शरण में आस है मन में, आया शरण में आस है मन में। चरण कमल सब अर्पण की, चरण कमल सब अर्पण की। मोहे लागी लगन हरि दर्शन की, मोहे लागी लगन प्रभु दर्शन की। हरि ओम हरि ओम, हरि ओम हरि ओम, हरि ओम, हरि ओम हरि ओम, हरि ओम। जय श्री राम। ओम नमः शिवाय। आप सभी दर्शक भाइयों बहनों से, और आप लोग इस गीत को पूरा फुल आवाज़ करके सुनना। बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छी भजन है। आप लोग सुनना और लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना हमारे दर्शक भाइयों बहनों। आप सभी से हरि हरि ओम।